देखिए दोस्तों, अगर आपके भी फेसबुक के ऊपर या फिर फेसबुक लाइट के ऊपर इस तरह की प्रॉब्लम आती है, जो कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, दिस रील हैज़ नो साउंड, या फिर आपको ये जो प्रॉब्लम है वो आपको स्टोरी के ऊपर भी देखने के लिए मिल सकती है। अभी मान लीजिए स्टोरी पर, अगर आप फेसबुक स्टोरी पर कोई भी स्टोरी लगाते हैं, कोई भी वीडियो लगाते हैं, तो उसके अंदर साउंड ही नहीं सुनाई देता है। इस तरह की जो प्रॉब्लम है वो आपको देखने के लिए मिलती है फेसबुक के ऊपर। और यहाँ पर या फिर आप रील अपलोड करते हैं तो उसमें जो है ऑडियो का ऑप्शन होता है, ऑडियो पर क्लिक करते हैं लेकिन वो क्लिक ही नहीं होता है, आपको इस तरह की प्रॉब्लम आती है। लेकिन अभी ये ठीक हो चुकी है। अभी यहाँ पर जो सारी चीज़ें हैं वो प्ले होने लगी हैं। हम स्टोरी लगाते हैं, उसके अंदर साउंड भी आता है, और यहाँ पर अगर हम कोई भी रील्स अपलोड करते हैं तो उसके अंदर भी जो है यहाँ पर हमें रील्स दिखाई देती हैं, और यहाँ पर उसके अंदर आवाज़ जो है आती है। तो किस तरीके से आप इसको ठीक करेंगे, आइए जानते हैं। सो नमस्कार दोस्त, मेरा नाम है आज़ाद कुशवाहा। आज हम जानेंगे कि आप अपनी फेसबुक की प्रॉब्लम को कैसे ठीक करेंगे। सबसे पहले इसके लिए जो है आप लोग यहाँ पर आइए और चेक करिए डाउन डायरेक्टर पर, कहीं इसके सर्वर तो डाउन नहीं है। कई बार इस तरीके से होता है, सर्वर डाउन होते हैं, जिसकी वजह से भी इस तरीके से दिक्कत देखने के लिए आपको मिल सकती है। लेकिन मान लीजिए इसके सर्वर भी सही है फेसबुक के, तो आपको यहाँ पर क्या करना चाहिए, इसके लिए आपको बैक करना है और यहाँ पर आपको आना है, फेसबुक को ओपन करना है। जैसे ही आप फेसबुक को ओपन करेंगे तो आप लोग देख पाएंगे इस तरह का जो इंटरफेस है वो आपको दिखाई देगा। यहाँ पर आप लोग जो है 3 लाइन पे क्लिक करेंगे और इस तरह का जो पेज है वो आपको दिखाई देगा। थोड़ा सा जो है नीचे की ओर आना है और यहाँ पर आप लोगों को एक ऑप्शन दिखाई देगा, हेल्प एंड सपोर्ट। इसके ऊपर क्लिक करेंगे और यहाँ पर आपको रिपोर्ट है प्रॉब्लम पे क्लिक करना है, और रिपोर्ट है प्रॉब्लम पे क्लिक करने के बाद में आपको जो है इस तरह का पेज दिखाई देगा। यहाँ पर आपको इंक्लूड के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको जो भी प्रॉब्लम देखने के लिए मिल रही है, जैसे कि हमें स्टोरी या फिर पेज से रिलेटेड मिल रही है, तो यहाँ पर हम वो चीज़ सेलेक्ट कर लेंगे। हमें स्टोरी से रिलेटेड मिल रही है तो स्टोरी सेलेक्ट करेंगे, और यहाँ पर आपको रिकॉर्ड ए सीन, जैसे आप रिकॉर्ड ए सीन पर क्लिक करेंगे और क्या दिक्कत देखने के लिए मिल रही है उसी का जो है स्क्रीनशॉट यहाँ पर ले लिया जाएगा। जैसे कि अभी यहाँ पर थोड़ा वेट करिए और यहाँ पर आप लोग देखिए, इसको अलाउ कर दीजिए। फेसबुक के अंदर आइए, अलाउ करिए, बैक करिए। बैक करने के बाद स्टार्ट करिए, और स्टार्ट करने के बाद जो है फेसबुक को ओपन करिए। तो जैसे ओपन करेंगे तो यहाँ की एक स्क्रीन रिकॉर्डिंग शुरू हो जाएगी, और यहाँ पर क्या दिक्कत आ रही है वो दिक्कत आपको यहाँ पर पूछी जाएगी। जैसे कि अभी यहाँ पर हम कर देंगे और यहाँ पर या फिर फ़ोटो अपलोड कर देंगे, और उसके बाद जो है इनको सेंड कर देंगे। सेंड करने के लिए यहाँ पर सेंड कर देंगे, और उसके बाद जो आपकी प्रॉब्लम है वो कुछ ही समय के अंदर जो है ठीक कर दी जाएगी। इस तरीके से आप इसे यूज़ कर सकते हैं। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिएगा, कोई दिक्कत है तो कमेंट करिएगा। राधे राधे।